रेस्पिरेटरी सिस्टम से संबंधित जो समस्याएं हैं, जैसे बहुत ज़्यादा खांसी होना, बलगम निकलना, बहुत ज़्यादा खांसी के कारण बलगम में खून का निकलना, तो इसमें अर्जुन की छाल एक बहुत अच्छी औषधि है। इसमें आप जो अर्जुन की छाल है इसका पाउडर ऐसे भी ले सकते हैं, या तो इसे वासा चूर्ण के साथ आप ले। तो अर्जुन का चूर्ण 2 ग्राम और वासा चूर्ण भी 2 ग्राम मिला के इन दोनों को साथ में आप सेवन करें। इसे आप शहद के साथ ले सकते हैं, क्योंकि शहद भी शरीर में कफ को कम करता है, या तो फिर गर्म पानी के साथ आप इसे लें।